हेलो दोस्तों, आज मैं फिर एक बार लेकर के आया हूँ आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग जादू चिड़िया की खूबसूरत कहानी। तो दोस्तों, बहुत समय पहले की बात है। नीलगिरी पहाड़ियों के नीचे एक संग्रीला नाम का राज्य था। वहाँ का राजा ऋषिराज बहुत दयालु और मेहनती राजा था, जिसकी वजह से पूरे राज्य में खुशहाली थी। संग्रीला राज्य में एक कोकिला नाम की कोयल थी, जो बहुत मधुर गीत गाने के लिए जानी जाती थी। नीलगिरी पहाड़ी के दूसरी तरफ दूसरा राज्य था, जिसका नाम डोंगरीला था। डोंगरीला राज्य संग्रीला के बिल्कुल विपरीत राज्य था। वहाँ का राजा जगत गुरु बहुत ही स्वार्थी और ईर्ष्यालु राजा था। एक बार की बात है, जगत गुरु संग्रीला से होकर गुजर रहा था और वहाँ की रौनक देखकर बहुत ही प्रसन्न हो गया। वापस आने के बाद जगत गुरु ने अपने प्रधानमंत्री ज्ञानदीप को बुलाया और संग्रीला की खुशहाली का राज पता करने को कहा। ज्ञानदीप ने 10 दिन तक संग्रीला का भ्रमण किया और वापस आकर जगत गुरु को बताया कि संग्रीला की खुशहाली का राज एक कोयल है, जो दिन रात सुरीला गाना गाती रहती है। यह सुनकर जगत गुरु सोचने लगा कि किस तरह उस कोयल को हासिल किया जाए। वह युद्ध नहीं कर सकता था, क्योंकि संग्रीला की सेना बहुत ताकतवर थी। इसलिए उसने एक चाल सोची। जगत गुरु एक साधु बनकर संग्रीला के राजा ऋषिराज के महल में गया। साधु को आया देखकर ऋषिराज ने उसका खूब अतिथि सत्कार किया। अगले दिन वापस आने से पहले साधु के भेष में जगत गुरु ने ऋषिराज से कुछ दिनों के लिए कोकिला को अपने साथ ले जाने की इच्छा प्रकट की। ऋषिराज को कोकिला देने की बिल्कुल इच्छा नहीं थी, पर साधु को मना करना उन्हें ठीक नहीं लगा और उन्होंने कोकिला को जगत गुरु के साथ जाने दिया। वापस आकर जगत गुरु ने कोकिला को सोने के पिंजरे में डाल दिया और उसका गाना सुनने का इंतजार करने लगा। 1 महीना बीत गया, पर कोकिला के कंठ से आवाज नहीं निकली। जगत गुरु इसका समाधान पूछने अपने राज्य के एक तपस्वी प्रशांत बाबा के पास गया। वहाँ प्रशांत बाबा ने उसे समझाया कि संग्रीला की खुशहाली का राज कोकिला नहीं, बल्कि ऋषिराज का दयालु और मेहनती स्वभाव है। प्रशांत बाबा ने जगत गुरु से अपने स्वार्थी स्वभाव को छोड़कर कोकिला को वापस लौटाने की सलाह दी। जगत गुरु ने प्रशांत बाबा की बात मान ली और कोकिला को ऋषिराज को वापस लौटा दिया। कुछ दिन बाद डोंगरीला भी समुद्र और खुशहाल राज्य बन गया। दोस्तों, इंसान को कभी भी किसी के साथ स्वार्थ के वशीभूत होकर चालाकी नहीं करना चाहिए, क्योंकि चालाक और स्वार्थी इंसान सदैव विनाश की ओर जाता है। दोस्तों, यह कहानी आपको कैसी लगी, एक बार कमेंट करके हमें जरूर बताएं। प्रिय दोस्तों, ऐसी ही कहानी आपको लाते रहेंगे। कहानी सुनने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।